हाय गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं ये फ़िल्टर काफ़ी गंदा है। तो बहुत से कस्टमर को ये पता नहीं होता है कि ये फ़िल्टर खुद से आपको साफ़ करना रहता है। हफ्ते भर में या 15 दिन पे आपको एक बार निकाल के इसको वॉश करना होता है। तो उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि कूलिंग आपको अच्छी मिलेगी और एयर फ्लो आपको अच्छा मिलेगा। जो बहुत से लोग बोलते हैं कि एयर फ्लो मेरा बहुत ही स्लो हो गया है, तो स्लो इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें डस्ट आ जाती है जब तक क्लीन नहीं करेंगे। तो इसलिए इसको हर वीक या 2 वीक में आपको एक बार वॉश करना है निकाल के।